नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज की जो ये वीडियो है हमारी वो है फेफड़े और गले से संबंधित रोगों के लिए। दोस्तों जिन भाइयों का सांस फूलता है, सीने पे बलगम जमी होती है, फेफड़ों में इन्फेक्शन होता है, गले में इन्फेक्शन होता है, गले में सूजन आ जाती है, इन सब चीज़ों के लिए दोस्तों बहुत ही लाजवाब नुस्खा मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ। अभी मेरे एक लंदन से भाई का मैसेज आया था, तो मेरे वो जगतार भाई लंदन में प्रैक्टिस करते हैं, आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं। तो सबसे पहले तो मैं अपने जगतार भाई को सलूट करता हूँ कि उन्होंने इंग्लैंड में भी आयुर्वेद का झंडा गाड़ दिया। तो मेरे जगतार भाई की फरमाइश पे ये नुस्खा मैं आपकी सेवा में पेश कर रहा हूँ। अगर मैं व्हाट्सएप पे भी उन्हें बताना चाहता हूँ, बता सकता था, मगर मैंने ज़रूरी नहीं समझा। मैंने कहा मैं इसके लिए अलग से वीडियो बनाता हूँ, जिससे मेरे जगतार भाई को तो फ़ायदा हो ही और दूसरे भाइयों को भी फ़ायदा हो। तो जगतार भाई आपकी सेवा में मेरा सबसे बहुमूल्य फार्मूला पेश है। तो आपको क्या करना है, 1 ग्राम लेनी पारा भस्म, 1 ग्राम संखिया भस्म, 5 ग्राम अभ्रक भस्म और 1 ग्राम तांबा भस्म। इन चारों चीज़ों को मजबूत खर्ल में डाल के अच्छी तरह खर्ल करें। तो दोस्तों मेरे एक भाई ने पूछा था कि मजबूत खर्ल कैसी होती है। तो दोस्तों मजबूत खर्ल वो होती है जो घिसे ना। जैसे हम दवा खर्ल करते हैं तो वो खर्ल घिसे ना। तो ये दोस्तों ध्यान रखना है। तो इन चारों चीज़ों को अच्छी तरह खर्ल करने के बाद 100 ग्राम मुलेठी, 10 ग्राम काली मिर्च, 10 ग्राम लौंग, इन तीनों चीज़ों का पाउडर बना के कपड़ छान कर लें। उसके बाद इन जड़ी बूटियों के पाउडर को भी खर्ल में डाल के अच्छी तरह खर्ल करें। जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा खर्ल करें। और उसके बाद आपको दोस्तों क्या करना, अगर आप इसकी गोलियां बनाना चाहते हैं तो आप 1-1 ग्राम की गोलियां बना लें। और अगर आप पाउडर फॉर्म में यूज़ करना चाहते हैं तो पाउडर फॉर्म में भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों 1 ग्राम दवा इसमें से आपको गुनगुने पानी के साथ लेनी है। तो दोस्तों फेफड़ों के कैसे भी रोग हों, गले के कैसे भी रोग हों, कुछ ही दिनों में जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। तो दोस्तों एक मरीज के लिए ये मैंने फार्मूला बताया है, जो ये मैंने दवा की क्वांटिटी बताई है, ये एक मरीज के लिए है। जो मेरे वैद्य भाई हैं वो अपनी ज़रूरत के हिसाब से, अपने मरीजों के हिसाब से एक्स्ट्रा बना के रख सकते हैं। और मेरे जगतार भाई को मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इंग्लैंड में आयुर्वेद का झंडा गाड़ा। तो दोस्तों मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आने वाले टाइम में बहुत सारी अच्छी अच्छी जड़ी बूटियों, भस्मों और आयुर्वेद के अच्छे अच्छे नुस्खों की जानकारी आपको दूंगा। तो दोस्तों मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।